आप लोग देख रहे हो एक जेट BS6 का, तो इनका हम लोग का गियर का सेटिंग बैठाने का वीडियो लाए। और जो भी चैनल पे नया है लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, और ऐसा वीडियो बनाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और वीडियो कैसा लगा गाइस आप लोग कमेंट करके बोलिए। तो हम लोग ऑयल पंप खोल लेते इसके वास्ते करके, और इसका जो टाइमिंग का रहता एक लॉक रहते थोड़ा हल्का मार के निकाली हो तो, और नॉट भी हो 22 नंबर का रहता, और इसको एक अलग टाइमिंग रहता। और जो स्क्रू रहता है वो स्प्रिंग कट गया कि आप लोग को वो भी चेक कर लेना चाहता, नहीं तो क्या रहता कट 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 मार के साउंड आता। और वो अलग एक छोटा इंजन पे जैसा बीन का जैसा रहता उसका टाइमिंग रहता। तो पूरा मेन चेम्बर पूरा चेम्बर निकालेंगे, और वीडियो पे तक पूरा बने रहेगा।